दोनों लोग बहुत ही उपयुक्त हैं इस कार्य के लिए जो हम लोगों ने आज ब्रेल ट्रेनिंग प्रोग्राम लॉन्च किया है नवशिखर चैनल के माध्यम से। यहां पर मैं ये भी कहना चाहूंगा कि राष्ट्रीय दृष्टिबाधित संस्थान देहरादून के जो डायरेक्टर हैं मिसिज अनुराधा मोहित, उनको भी इस कार्यक्रम में शामिल होना था लेकिन अस्वस्थता की वजह से वो नहीं आ पाई। और यहां पर हमारे साथ श्री वीरेंद्र सिंह जी हैं जो कि वहां पर, जैसा कि मैंने आपको बताया है, कि ब्रेल डेवलपमेंट ऑफिसर हैं। अधिक और समय नहीं लेते हुए हम कार्यक्रम की ओर बढ़ते हैं और इसमें मैं ये बताना चाहूंगा कि इस प्रोग्राम को देखने के लिए हमारे जो दर्शक हैं वो साउथ में भी हैं और उत्तर भारत में भी हैं। जो पीपल फ्रॉम साउथ वुड लाइक टू लिसन इन इंग्लिश, सो आई वुड रिक्वेस्ट मिस्टर तांबोली टू गिव हिज डेलिब्रेशंस टुडे इन इंग्लिश। एंड फॉर आवर व्यूअर्स फ्रॉम नॉर्थ इंडिया, उनके लिए मैं वीरेंद्र सिंह जी से प्रार्थना करूंगा कि वो हिंदी में बोलें जिससे कि एक संतुलन बना रहे और जो भी व्यूअर्स हैं हमारे जो अंग्रेजी समझते हैं वो अंग्रेजी में ज्ञान प्राप्त कर सकें, जो हिंदी समझते हैं वो हिंदी में ज्ञान प्राप्त कर सकें। तो आज पहले दिन मैं आपको ये बतलाना चाहूंगा कि हम लोग लुई ब्रेल, जिनका जन्म का हम 200 साल सेलिब्रेट कर रहे हैं, उनके जीवन परिचय के रूप में, उनके व्यक्तित्व और कृतित्व के रूप के बारे में मैं श्री सीडी तांबोली जी से दरख्वास्त करूंगा कि पहले वह अंग्रेजी में अपना व्याख्यान दें और फिर उसके बाद मैं वीरेंद्र सिंह जी से अनुरोध करूंगा कि वो लुई ब्रेल के का जो जीवन परिचय है उसके बारे में हमारे व्यूअर्स को बताएं। श्री तांबोली जी। थैंक यू फ्रेंड्स. एज यू ऑल नो, 4th जनवरी 1809 वॉज अ फेमस डे इन पेरिस विच नॉट ओनली मार्क्ड द बर्थडे ऑफ लुई ब्रेल बट ऑल्सो ओपेंड द विस्टाज ऑफ एजुकेशन एंड लर्निंग ऑफ मिलियंस ऑफ ब्लाइंड चिल्ड्रन थ्रू आउट द वर्ल्ड. Louis Braille was born in the village Couperet, which is about 25 miles from Paris, and his father was Simon René. I have had the opportunity of visiting his graveyard and visiting the school where he was teaching. I have been to Paris, so I am very proud that I have had the opportunity of seeing the same. Now, Louis was the youngest amongst his brothers and sisters, and his youngest sister was 11 years older to Louis. Therefore, you can understand that Louis was loved and adored by the entire family. Louis belonged to a very poor family, and his father owned a small workshop. Louis lost his sight at the age of 3 years while playing with one of his father's harness making tools. At first, he attended the local school in the village, but he was admitted at the Royal Institute for the Blind Youth in Paris at the age of 10 years. The Royal Institute for Blind Youth emphasized music
as a vocational goal for many of its students, and Louis subsequently became a church organist. At the age of 19, he was asked to join the teaching staff at the school, and it was there in 1829, at the age of 20 years, he joined the school as an instructor. He published an explanation of his embossed dot code, which he believed would be superior to the embossed letters which Valentine Hay employed as a means of reading. At the age of 12 or 13 years, Louis came to know of Captain Charles Barbier de La Serre, who had developed a system based on 14 raised dots named night writing to send secret messages to the army. Louis gave Barbier some suggestions to make the method more effective, but Barbier refused to make any change in his system. Louis then was determined to develop a system which would help blind people to read and write, and more effectively. He then devised a script that was based on the logical reasoning, and while developing the script, he employed the formula from easy to difficult. The French script was based on 6 dots, and the first 10 letters of the script consisted of 4 dots in the upper cell. The second line, the 10 letters consisted of adding dot number 3 to the first line and the remaining letters of the French alphabet, added dots 3 and 6 to the first line. By 1834, Louis had perfected the Braille code, which was after his name, for the literary Braille, and was at work as a code of music notation. The officers at the institution were not easily convinced that the 6-dot Braille system was more effective than the embossed letter system, which they had first developed. The teachers did not like the system because they felt that they had to memorize a new code, and the administrators felt that the dot code set blind people apart from their seeing counterparts. However, blind students to whom Braille was taught preferred it, and finally in 1844, when a new building was being dedicated to Guade at the vice principal of the institution, he described the Braille code dot system and paid tribute to Louis Braille. The 6-dot Braille system was based on the work of an army artillery officer, Charles Barbier,
who was in 1821 devised a raised dot code which could be read by touch during night. A creature nocturnal had a 14 dot cell, 7 vertical dots in 2 rows. After demonstration of Barbier's code at the Paris school, Rouy began to work on his code. He soon realized that the 6 dot cell was possible for blind children to cover with their fingertips. Hence, he developed the 6 dot system of 3 vertical dots in 2 rows. However, this great warrior who fought for the education of blind children and youth lost his life in 1852 at a tender age of 43 years due to pulmonary consumption, and he was buried in his hometown Couperet. On the centennial year of his death, his body was removed from the Panthéon in Paris. This proposed removal so incensed the citizens of Couperet that the government authorities finally made one concession. The bones of Louis Braille, his hands, still lie in an urn at his original grave cell. This is in brief the sketch, life sketch of Louis, who, I don't know, had this system not been around, what would have been the fate of millions of blind children who are receiving education and becoming independent citizens. Finally, I would like to conclude by stating that 2008-2009 is the bicentenary year of this great man, and to commemorate the bicentenary, a number of meaningful programs are organized throughout the world. I take this opportunity of congratulating the Rehabilitation Council of India and the Ministry of Social Justice and Empowerment for launching the program of teaching and learning of Braille, and through the channel of Navshiksha, what is the name? Navshikhar. And the Rehabilitation Council, which is being viewed by all the leading institutions, I am sure it would go a long way in creating confidence amongst the teachers and enhance the understanding of Braille on one hand, and would go a long way in creating awareness amongst the general public. I am sure this channel would be further expanded and we would be able to send this type of training to the other leading schools where our children are studying in the integrated system, so that the teachers of those institutions can also be benefited. Thank you very much. Professor Tambuli ne बहुत अच्छा लुई ब्रेल के जीवन के बारे में जो चित्रण प्रस्तुत किया, उसके पश्चात मैं श्री वीरेंद्र सिंह जी से आग्रह करूंगा कि हमारे हिंदी भाषी क्षेत्र के जो दर्शक हैं उनको वह जानकारी दें कि लुई ब्रेल ने 43 वर्ष की अल्प आयु में एक इतिहास रचा जिसके माध्यम से करोड़ों लोग पूरे विश्व में
लाभान्वित हो रहे हैं। अगर जैसा कि अभी तांबोली साहब ने भी बताया कि यदि यह ब्रेल लिपि नहीं होती तो उसका चित्रण करना, इस चीज के बारे में अनुमान लगाना कि जो हमारे दृष्टि बाधित लोग हैं उनका जीवन किस प्रकार का होता और उनको शिक्षा में और अन्य क्षेत्रों में कितनी कठिनाई आती, इसका हम भली प्रकार से अंदाजा लगा सकते हैं। अब मैं श्री वीरेंद्र सिंह जी से आग्रह करूंगा कि वह हमारे हिंदी भाषी क्षेत्र के दर्शकों के लिए जो लुई ब्रेल के व्यक्तित्व और उनके कृतित्व के बारे में जानकारी दे। इस अवसर पर जब हम लोग भारत सरकार के द्वारा और बहुत से स्वयंसेवी संगठनों के द्वारा लुई ब्रेल की बाइसेंटेनरी मना रहे हैं और उस की क्रम में आरसीआई द्वारा यह प्रयास जो कि नवशिखर चैनल के रूप में ब्रेल के प्रचार और प्रसार के लिए किया जा रहा हो, इससे बड़ा और कोई उदाहरण हो ही नहीं सकता, इससे बड़ी और कोई श्रद्धांजलि लुई ब्रेल के प्रति हो नहीं सकती, ऐसा मेरा मानना है। अपने साथियों को मैं ये बताना चाहूंगा कि लुई ब्रेल का जो प्रयास है बिंदुओं की लिपि के विकास का, उसमें ये जोड़ना आवश्यक है कि ब्रेल या दृष्टिहीनों की शिक्षा दीक्षा का जो कोई माध्यम स्पर्शी ऐसा नहीं था कि यह पहला है। जैसा कि हमारे पूर्ववर्ती वक्ता ने बताया कि उस समय लाइन टाइप सिस्टम एक उद्भृत जो दृष्टिमान लिपि है उसका उद्भृत स्वरूप, उसको लाइन टाइप कहा जाता था, शुरुआत वहीं से हुई थी और जिसकी कि वैलेंटाइन हॉय जिन्हें कि दृष्टिहीनों की शिक्षा का जनक कहा जाता है, उन्होंने अपने संदर्भ में हमारे पूर्ववर्ती वक्ता ने कहा कि उस विद्यालय में जिसका नाम लिया नेशनल स्कूल फॉर ब्लाइंड यूथ, उसकी स्थापना 1784 में की गई थी और वैलेंटाइन हॉय की सोच यह थी कि दृष्टिहीनों की शिक्षा दीक्षा हो और उद्देश्य उनका जो इसमें निहित था वह बड़ा ही सराहनीय था कि किसी अन्य माध्यम से नहीं बल्कि जो दृष्टिवान सामान्य लिपि है उसके माध्यम से ही की जाए उनकी शिक्षा, और इस क्रम में उन्होंने उद्भृत पुस्तकों की रचना की और इस दिशा में उन्होंने प्रयास किया। वस्तुतः यह प्रयास किसी तरह से नगण्य नहीं कहा जा सकता क्योंकि आज उसका प्रयोग कहीं किया जाता नहीं है। उनकी सोच में कहीं कोई कमी नहीं थी, कोई उसमें दोष नहीं था। बात कुल ये थी कि जिनके लिए ये किया जा रहा था दृष्टिहीनों के लिए व्यवहारिक कठिनाई थी उसमें, उसको पढ़ने में थोड़ी कठिनाई होती थी। कहा गया कि जो रेखांकित चीजें होती हैं उनको पढ़ने में समय ज्यादा लगता, तो रेखाओं पर आधारित दृष्टिवान लिपि होती है और जो ब्रोकन लाइन होती है, जो ब्रोकन होता है उसको पहचानने में सुविधा होती है, वैज्ञानिक तथ्य। आगे चलकर हम लोग जैसा कि हमारे पूर्ववर्ती वक्ता तमोली साहब ने बताया है इंग्लिश में, उस पर हम चर्चा करेंगे। बहुत ज्यादा समय न लेते हुए हम सीधे तौर पर उन्हीं की चर्चा करें जिस पे उन्होंने प्रकाश डाला है। आज ब्रेल लिपि जो वर्तमान में यूज हो रही है, प्रयोग में लाई जा रही है, वो विश्व की लगभग 85 जो बड़ी भाषाएं हैं उनमें रूपांतरित हो चुकी है और 200 साल के बाद भी अनेक रिसर्च, अनेक शोध, अनेक इस पे प्रयोग किए जा रहे हैं कि सूचना तंत्र में और अनेक ऐसे एडवांस कंप्यूटर टेक्नोलॉजी का आविर्भाव हो चुका है सूचना क्षेत्र पर, लेकिन ब्रेल का स्थान ले पाना या उसमें किसी भी प्रकार से जो बिंदु है 6 उनको घटा बढ़ा सकना संभव तो नहीं हो पाया है। और मेरा ऐसा मानना है कि आने वाले दिनों में भी ब्रेल के स्वरूप में शायद परिवर्तन ना हो, और इस महान सच्चाई को स्वीकार करते हुए
आवश्यक है कि इस ब्रेल के प्रचार प्रसार और इसके उन्नयन और उत्थान के लिए कार्य किए जाएं, किए भी जा रहे हैं, तरह तरह से हो भी रहे हैं, उनकी चर्चा यहाँ शायद करने में बहुत समय लगेगा। फिलहाल हम तो भूर भूर तारीफ अपने आरसीआई की करते हैं कि जो उन्होंने नई तकनीक का समावेश करते हुए ब्रेल के प्रचार प्रसार में कार्य शुरू किया है और इस नव शिखर चैनल के द्वारा। मैं अपने उद्घाटन भाषण में भी ये बात बताया था और फिर यहां उल्लेख करना चाहता हूं, जो हमारे दर्शक बाद में हमारे साथ जुड़े हों, कि मेरा अनुभव है, मैं लगभग 20 साल से इस क्षेत्र में काम कर रहा हूं, शिक्षण प्रशिक्षण के कार्यक्रम से जुड़ा हूं और उनके अनुभव भी सुनता रहता हूं। जो कठिनाई आ रही है वो स्तर को लेकर के आ रही है और उसमें हमारे प्रयास में कोई कमी नहीं है, उसमें कुछ दिक्कत है, एक रूपता की कमी है। जो हम पद्धति और जो हम तरीके अपना रहे हैं उसमें अलग अलग हो सकते हैं और इसमें इस माध्यम से जो नौ शिखर है इसमें जो विशेषज्ञ आएंगे, मैं नहीं जानता कि आरसीआई किनको किनको बुलाएगा, लेकिन जो आएंगे निश्चित रूप से वो बड़े ही कुशल और अनुभवी विशेषज्ञ होंगे ब्रेल के, उनके द्वारा जो ज्ञान प्राप्त होगा उसमें एक रूपता होगी, जिससे कि जो अभ्यास किए जाते हैं, जो अलग अलग प्रैक्टिसेस हैं नियमों को लेकर के, उनके फॉर्मेट्स को लेकर के या और तरह के जो चिन्ह हैं या अन्य कठिनाइयां जो निरंतर फेस की जाती हैं, उनका निराकरण हो सकेगा। हमारे तमोली साहब ने इस संदर्भ में, मैं बहुत विषयांतर हो रहा हूं शायद, मैं पुनः आना चाहता हूं लुई ब्रेल के कृतित्व और व्यक्तित्व के ऊपर। वास्तव में 4 जनवरी का जो दिन 1809 का एक तरह से कहना चाहिए ऐतिहासिक दे था, ऐतिहासिक दिन है दृष्टिहीनों के लिए, जिन्हें हम अपने लिए ज्ञान के का एक द्वार मानते हैं कि दृष्टिहीनों के लिए एक ज्ञान का द्वार खुला। और कई बार आप जानते हैं, होनहार विरवान के हो चीखने पात, कई बार ट्रेजडी में भी अच्छी बात निकल कर आती है। लुई ब्रेल साहब का जन्म 4 जनवरी को हुआ और एक शैशव काल में ही, 3 साल की बड़ी ही अल्पायु में ही एक दुर्घटनावश उनकी दृष्टि जाती मतलब बहुत त्वरित ढंग से गई। पहले तो जैसा कि बताया हमारे साथी ने कि उनके कार्यशाला थी उनके पिताजी की, उसमें धारदार कुछ औजार थे, उनके साथ बाल्य अवस्था के कारण, बाल सुलभ क्रीड़ा के कारण लुई ब्रेल खेलने लगे और असावधानी या कहूं मैं या न जानकारी की वजह से उनकी एक दृष्टि, उनकी आंख में चोट लग गई और सनई सनई दृष्टि जाती रही। हर माँ बाप के लिए इससे बड़ा और आघात हो क्या सकता है। और कालांतर में 1819 में उनका प्रवेश, 10 साल की अवस्था में लुई ब्रेल साहब का प्रवेश उसी विद्यालय में जो पेरिस में पहला विद्यालय था विश्व का, प्रवेश कराया गया और उन्हें भी उसी माध्यम से शिक्षित करने की कोशिश की गई, जिसका जिक्र मैं कर चुका हूं, लाइन टाइप सिस्टम जो वेलेंटिन हॉय द्वारा निर्मित की गई थी। उनको कठिनाई आ रही थी, उनके पास कोई ऐसा विकल्प नहीं था, न ही उन्हें इस बात का सुबोध हो पाया कि वास्तव में इसका निदान क्या है या इसका कोई विकल्प क्या हो सकता है। और इसी क्रम में चार्ल्स बार्बियर साहब 1821 में, जैसा कि हमारे पूर्ववर्ती वक्ता ने बताया कि उन्होंने एक लिपि बिंदुओं पर आधारित विकसित की थी, उसको नाइट स्क्रिप्ट कहा जाता था। वास्तव में उस जमाने में, जैसा कि हमारे इतिहास के छात्र होंगे कि 19वीं शताब्दी में यूरोप में बहुत युद्ध हुआ करते थे, चल रहे थे, हुआ करते का मतलब चलते रहते थे, उनके अपने अपने तरीके होते थे उनसे युद्ध कौशल को विकसित करने के लिए, एक दूसरे को एक तरह से छद्म तरीके से जीतने के लिए, पराजित करने के लिए। उसी क्रम में एक्स बार्बियर, जो एक्स कैप्टन चार्ल्स बार्बियर थे, उन्होंने इसका निर्माण किया था और यह लिपि कोई लिपि के रूप में नहीं थी, कुछ उसमें कोडिंग की गई थी कि अगर ये 3 तरफ से बंद है और एक तरफ से बिंदुओं के से खुला हुआ है तो उसका मतलब है कि हम लोग, एक तरफ रास्ता है 3 तरफ से घिरे हुए हैं,
या दो तरफ से, तो अलग अलग उसमें कोडिंग की गई थी। उस लिपि का उद्देश्य दृष्टिहीनों की शिक्षा को का कोई उद्देश्य नहीं था, वो उनका अपना सैनिक आवश्यकता थी। लेकिन उनके दिमाग में यह बात आई जो सराहनीय है कि उनको लगा कि ऐसे लोग जो लोग दृष्टि से वंचित हैं उनके लिए यह उपयोग, इसका उपयोग बड़ा ही सार्थक हो सकता है और बड़ा महत्वपूर्ण हो सकता है। इस निहित भावना के साथ लुई ब्रेल के विद्यालय में वो आए थे और उन्होंने उसका प्रदर्शन किया था, डिमॉन्स्ट्रेट किया था कि इसकी क्या, इसमें पोटेंशियल्स क्या हैं और उनको सिखाया जा सकता है, इसका विस्तार किया जा सकता है, संशोधन किया जा सकता है। लेकिन उसमें दिक्कत ये थी कि वहां के जो विद्यालय के अधिकारी थे और वो लोग, जैसा कि मैं पहले बता चुका हूं कि वे किसी ऐसी लिपि के विरुद्ध थे जो कि सामान्य लिपि से अलग हो। उनकी सोच भी अपने में सही थी, लेकिन लुई ब्रेल जैसे छात्र, खास तौर से लुई ब्रेल, इस लिपि के जो स्पर्श लिपि थी बिंदुओं पर आधारित, उसे बड़े प्रभावी हुए। लेकिन कुछ कर ना पाए वो तत्काल, लेकिन चार्ल्स बार्बियर को बहुत प्रोत्साहन नहीं मिला विद्यालय की तरफ से या अन्य किसी की तरफ से। लेकिन यहाँ उल्लेखनीय है कि लुई ब्रेल बड़े ही मेधावी थे बचपन से ही, और उस लिपि को देखकर इतने प्रेरित हुए और उसको इतना सुविधाजनक पाया उन्होंने कि कार्य करना प्रारंभ किया और उस विद्यालय में ही कालांतर में शिक्षक का पद उनको मिला, संगीत के अध्यापक के रूप में। लेकिन वो निरंतर इस बिंदु पर आधारित लिपि पर अपना सतत प्रयास करते रहे कि इसके जो 14 बिंदु हैं उनको कैसे कम किया जाए। वास्तव में 14 बिंदु को 6 बिंदु में लाना ये उनकी मजबूरी नहीं थी। वास्तव में अगर फिलोलॉजिकली देखें, हम शारीरिक बनावट के संरचना के हिसाब से, तो बिंदुओं को पढ़ना एक आसान काम नहीं है, अंगुली के अग्रभाग से फिंगर टिप से। तो 14 बिंदुओं का जो डायमीटर होता वो काफी बड़ा होता है, उसको ऊपर से नीचे तक लाना पड़ता। तो 6 बिंदुओं का जो कॉम्बिनेशन है वो बड़ा आसान है कि एट ए सिंगल जंक ऑफ द फिंगर एक बार पढ़ा जा सकता है, एक बार के स्ट्रोक से। 14 बिंदुओं पर होने पर उसको ऊपर से नीचे तक वर्टिकली लाना पड़ता तो एक तो स्पीड बाधित होती और संभव भी नहीं था। इसलिए यह अनिवार्य हुआ कि उसके बिंदुओं की संख्या को कम किया जाए और 6 बिंदु पर लाने की कोशिश रही। दूसरी बात यह कि उसको एक प्रणालीबद्ध करना, उसको एक तरीके से समायोजित करना, उनका संयोजन करना कि कैसे किया जाए, यह बहुत आसान काम नहीं था। लुई ब्रेल ने एक बड़ा भारी वैज्ञानिक कार्य किया ये देख करके कि उन बिंदुओं को अलग अलग कॉम्बिनेशंस बना करके उनको तार्किक रूप देना, उनको एक सिमेट्रिकली अरेंज करना, ये कार्य लुई ब्रेल ने किया, जो बड़ा महान है और बड़ा ही गुरुतर कार्य मैं मानता हूं इस संबंध में। और इस प्रयास के बाद जो चिन्ह बनकर उभर निकल कर आते हैं 6 बिंदुओं के द्वारा, वो कुल 63 चिन्ह होते हैं। उन 63 चिन्हों की ही संख्या पर विश्व की जितनी भाषाएं हैं उनका रूपांतरण किया गया है। इसका तात्पर्य यह नहीं है कि इसमें कठिनाई नहीं है, जिनकी चर्चा हम लोग कभी बाद में करेंगे जब कठिनाई क्या है, कैसे है, करते रहेंगे। तो लुई ब्रेल साहब निरंतर इस पर कार्य करते हुए, उस विद्यालय में रहते हुए, अध्यापक, संगीत अध्यापक का कार्य करते हुए, इस लुई ब्रेल सिस्टम है, ब्रेल सिस्टम तो उनके नाम पर अभिहित किया गया है, वास्तव में इसका कोई स्वरूप नहीं था, कोई नाम नहीं था। संदर्भ के लिए हम लोग यह कह सकते हैं कि बिंदुओं पर आधारित ये लिपि, लेकिन बाद में उनके नाम से ही यह बिंदुओं पर आधारित लिपि, 6 बिंदुओं पर आधारित लिपि, ब्रेल लिपि के नाम से अभिहित हो गई। और बड़ा ही इनका, जानते हैं कि जो महान विभूतियां हुआ करती हैं वो बड़े अल्पकाल के लिए अवतरित होती हैं, केवल 42-43 साल की अल्पायु में ही
लुई ब्रेल ने इतना बड़ा महान कार्य किया जिसकी ख्याति निरंतर अक्षुण बनी रहेगी और आने वाले जो दृष्टिहीन है सदा ही उनसे अनुप्राणित रहेगा उनका ज्ञान उनका व्यक्तित्व। और इतना ही कहानी समाप्त नहीं होती है, लुई ब्रेल के माध्यम से लुई ब्रेल के कृतित्व से दुखद यह भी है यहां पर बताना कि लुई ब्रेल के जीवन काल में यह श्रेय उनको नहीं मिल सका कि लुई ब्रेल ने यह कार्य किया। इस बात का कष्ट मुझे निसंदेह कहना पड़ेगा कि दृष्टिहीन समाज को रहेगा कि लुई ब्रेल के जीवन काल में इस लिपि को मान्यता नहीं मिली थी, इसकी पहचान और इसकी स्वीकृति उनके मरणोपरांत हुआ, जो दुखद है। यहां पर यह बताना आवश्यक है कि उन दिनों दृष्टिबाधितों के लिए विद्यालय यूरोप अमेरिका और देशों में खोल रहे थे, लेकिन कहना न होगा कि 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक सभी विद्यालयों में कमोबेश ब्रेल पहुंचने लगी और उसमें एक अभियान चलाया गया, एक आंदोलन छिड़ा जो ब्रेल की क्षमता को देखते हुए बिंदुओं पर आधारित देखते हुए इतना सुविधाजनक और इतना मतलब सुगम शायद और लिपि में नहीं था। तो दृष्टिहीन जो जागरूक व्यक्ति थे उनके द्वारा गौड़ दुष के आधार पर एक अभियान चलाया गया कि ये लाइन टाइप सिस्टम के स्थान पर विद्यालयों में इस बिंदुओं पर आधारित लिपि का प्रचलन प्रोत्साहित किया जाए और इसके माध्यम से शिक्षा दीक्षा दी जाए दृष्टिहीनों को, तो ज्यादा सफल और कारगर होगी। इसका विरोध भी हुआ और उस पर कई बातें आई, लेकिन आगे चल करके ये ब्रेल यूरोप में, यूरोप से होते हुए यूएसए में गई, यूएसए से होते हुए हमारे एशिया में आई, उसमें 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक कहना होगा कि ब्रेल पूरे दुनिया में पहुंच गई थी और उसमें फिर दूसरे तरह की समस्याएं आने लगी। जैसा कि हमारे पूर्ववर्ती तमोली साहब ने बताया कि लुई ब्रेल ने जो ब्रेल की रचना की थी वो फ्रेंच ब्रेल के लिए की थी, फ्रेंच भाषा के लिए की, ब्रेल तो नहीं कहेंगे हम, फ्रेंच भाषा के लिए की थी। और उन्होंने जो बताया कि 7 लाइनों पर आधारित, तो उसको एक सिमेट्रिकल रूप दिया, एक रूपता दी, जब हम लोग ब्रेल सीखेंगे आगे चल करके कक्षाओं में इस मंच के माध्यम से, तो आप इसको और अच्छी तरह समझ पाएंगे कि जो 63 चिन्ह हैं उनको एक क्रमिक स्वरूप दिया लुई ब्रेल ने। और पहले जो बिंदुओं पर अगर जिनको ब्रेल आती हो पहले से वो अच्छी तरह समझ सकते हैं, जिनको नहीं आती उनको भी समझने में समय लगेगा कि जो 1, 2, 4, 5 बिंदु संख्या होती है वो फर्स्ट जो प्रथम जो 10 चिन्ह हैं वे केवल इन बिंदुओं से निर्मित हुए हैं और आगे चल करके पहली पंक्ति के जो 10 चिन्ह हैं उनमें बिंदु संख्या 3 जोड़ते गए हैं। और जो इस तरह से ये 10, 10, 20 हो जाते हैं और तीसरी पंक्ति की रचना के लिए जो पहले बिंदु पहली पंक्ति के जो 10 चिन्ह हैं उनमें 3, 3, 6, 3, 6 जोड़ा गया और बाद में जो चौथी पंक्ति है वो उसकी रचना होती है पहली पंक्ति के चिन्हों में बिंदु संख्या 6 जोड़ने से, जो शायद आपको अभी आसान ना लग रही हो समझने में, बाद में बताएंगे ना, उसको बताया जाएगा, नहीं हम तो अभी बता रहे हैं ना जो आपने चर्चा की थी, तो इसको विस्तृत तौर पर हम लोग बाद में बात करेंगे। और ब्रेल की जो और समस्याएं हैं उस पर हम लोग आगे बात करेंगे और यहीं पे ब्रेल के व्यक्तित्व और कृतित्व के बारे में हम लोग चर्चा को विराम देते हैं और आगे बताएंगे। आगे वाला क्वेश्चन, वीरेंद्र सिंह जी, आपने बहुत ही दिलचस्प तरीके से, रोचक तरीके से लुई ब्रेल के व्यक्तित्व और कृतित्व के ऊपर प्रकाश डाला और
ये वाकई बहुत ही दुखद भी है और दिलचस्प भी है कि जिस व्यक्ति ने 6 उभरे हुए बिंदुओं से पूरे संसार में एक क्रांति पैदा कर दी, वह व्यक्ति अपनी इस खोज के बारे में और उस खोज के परिणाम के बारे में खुद नहीं जान पाया कि आने वाले वर्षों में किस तरह से दृष्टिहीन व्यक्तियों के जीवन पे इसका प्रभाव पड़ेगा। खुद वह इस चीज से वंचित रह गया। बहुत ही रोचक आपने जानकारी हमारे को दी लुई ब्रेल के बारे में। मैं यहाँ पर आपको ये बताना चाहूंगा अपने दर्शकों को कि हमारी टोल फ्री जो लाइन है जिसपे बिना शुल्क के आप फोन करके और अपने सवाल दोनों विशेषज्ञों से, प्रोफेसर तांबुली से और श्री वीरेंद्र सिंह जी से पूछ सकते हैं, अपनी जिज्ञासा इनके साथ बांट सकते हैं। टोल फ्री नंबर इस प्रकार है 1-800-11-2008। आवर टोल फ्री नंबर फॉर आस्किंग क्वेश्चंस इज 1-800-11-2008। और इफ यू वॉन्ट टू कॉल ऑन एसटीडी लाइन देन द नंबर इज 011-265-11613। जो लोग दिल्ली से बाहर से फोन एसटीडी के माध्यम से करना जाए तो नंबर है 011-265-11613। दोज हु वॉन्ट टू आस्क क्वेश्चन थ्रू फैक्स कैन सेंड देअर फैक्स ऑन द नंबर 011-265-11609। जो लोग फैक्स द्वारा प्रश्न पूछना चाहते हैं वो लोग 011-265-11609 से अपना सवाल फैक्स द्वारा पूछ सकते हैं। मैं यहां पे यह उद्धृत करना चाहूंगा कि ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम लर्निंग ब्रेल का जो विचार है, यह सर्वप्रथम हमारे सदस्य सचिव डॉक्टर एके सिन्हा इन्होंने इसका विचार इनके दिमाग में आया और हमारी विशेषज्ञ समिति की बैठक में यह एक प्रस्ताव रखा गया और सभी विशेषज्ञ समिति के सदस्यों ने इसका समर्थन किया। और आज आप देख रहे हैं कि नवशिखर चैनल के माध्यम से किस तरह से इस ट्रेनिंग को प्रसारित किया जा रहा है आप लोगों के सामने। इससे सभी लोग लाभान्वित हो सकते हैं। यह न केवल दृष्टिबाधित व्यक्तियों के लिए बल्कि उनके परिवार के सदस्यों के लिए और जो अध्यापक गण हैं उनके लिए, जो प्रोफेशनल्स इस फील्ड में काम कर रहे हैं उनके लिए और जो भी लोग इससे लाभान्वित होना चाहते हैं, इन सब के लिए ये बहुत ही एक लाभदायक प्रोग्राम है। हमारे सदस्य सचिव जी चाह रहे हैं कि जैसा कि उद्घाटन समारोह में भी इसकी चर्चा की गई कि कंप्यूटर ट्रेनिंग प्रोग्राम भी इस चैनल के माध्यम से प्रसारित किया जाएगा और संभव है कि साइन लैंग्वेज का जो प्रोग्राम है वो भी भविष्य में इस चैनल के माध्यम से प्रसारित किया जाएगा, जिससे सभी लोग लाभान्वित हो पाएंगे और जिसकी बहुत आवश्यकता है। यहाँ पे मैं ये भी घोषणा करना चाहता हूँ कि लर्निंग ब्रेल का जो लाइव प्रोग्राम है वह हर मंगलवार को सुबह 10:15 बजे से 12:15 बजे 12:15 बजे तक प्रसारित किया जाएगा और हर शुक्रवार को 2 बजे से 4 बजे दोपहर में इसका रिपीट टेलीकास्ट होगा। इसी को दोबारा दोहराया जाएगा फॉर आवर व्यूअर्स हु अंडरस्टैंड इंग्लिश। आई वुड लाइक टू अनाउंस दैट
लर्निंग ब्रेल प्रोग्राम विल बी टेलीकास्ट लाइव थ्रू दिस नवशिखर चैनल ऑन एवरी ट्यूजडे फ्रॉम 10:15 टू 12:15 एंड द रिपीट टेलीकास्ट विल बी ऑन एवरी फ्राइडे इन द आफ्टरनून फ्रॉम 2 to 4। इसके बाद जो है, जो हमने जीवन परिचय लुई ब्रेल का जो जाना सीखा, आफ्टर दिस आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट प्रोफेसर तांबोली टू शेयर विथ अस हाउ ब्रेल सिस्टम ट्रेवल्ड फ्रॉम फ्रांस टू इंडिया, व्हाट डेवलपमेंट्स इन द फील्ड ऑफ ब्रेल हैव टेकन प्लेस इन आवर कंट्री and it has a history of 200 years. What is the history of Braille in our country? Professor Tambuli. I remember I had joined the Calcutta Blind School as a student in the year 1950 when there was a Braille code in India which was known as New Braille. The system then was, prior to that, the Bengali script where I studied in Calcutta, there the script was known as Shah Braille. Lal Bihari Shah was the founder of the Calcutta Blind School and he had devised a code in Bengali Braille which was being used. The government of India thought, you know, that is not the right thing. They said, let us follow the logical method of having the four dots in the first two rows and then adding three and then adding 3, 6, and which we would discuss at length later. So A was A dot number one was A, which was A in Hindi or O in Bengali. B was A, C was E, D was Bari E, and that system continued, I think, up to 1952-53. Then our late Lal Advaniji, he was a member of the advisory committee in the UNESCO Braille Code. He said, no, let us have a more systematic and let us have this Braille code in the phonetic system. By phonetic system, what I mean is, what is A in English is A in Hindi or O in Bengali, B is Ba, C is Ch, D is Da, and so on. But as you know, the number of Indian alphabets in any other languages is certainly more than 26. Now, how do we devise the other things? So, basically, it was based on that system that the Bharatiya Braille Code came into existence, which is now being followed universally, because previously, in the past, in the 1950s, when I was a young child, there were methods were different. महाराष्ट्र में एक अलग से कोड था, बंगाल में अलग से कोड था. देन वी थॉट वी वुड हैव अ यूनिफाइड कोड विच वुड बी फोनेटिक इन नेचर, विच वुड बी इजियर टू फॉलो बाय ब्लाइंड चिल्ड्रन. एंड देन देयर वर अ लॉट ऑफ अदर डेवलपमेंट्स, ब्रेल मैथमेटिकल कोड, द नेमेथ कोड, द ब्रिटिश कोड वॉज डिफरेंट, एंड देन द नेमेथ कोड, द अमेरिकन Abraham Nemeth, he developed his own mathematical code. Then in India also we developed our own mathematical code, science code and music code. These are all the developments which we would discuss at a later stage. But basically Braille is such an important tool in the hands of the blind children, that without that, no matter whatever advances we have in technology, the Braille system has its own worth. And nowadays, with the advancement of
टेक्नोलॉजी, पीपल आर मोर यूज टू यूजिंग द कंप्यूटर और द ऑडियो एंड द वीडियो सिस्टम, दैट हैज इट्स ओन लिमिटेशन एज वेल, बट ब्रेल हैज इट्स ओन इम्पोर्टेंस. एंड इनफैक्ट वी बींग द डायरेक्टर ऑफ द नेशनल एसोसिएशन फॉर द ब्लाइंड, वी आर नाउ थिंकिंग ऑफ इन्वाइटिंग आर्टिकल्स वेदर कंप्यूटर शुड बी complementary to the braille and or should it be joining hands with braille, and then what are the advantages of the technological developments. Nowadays braille printing has become so easy, you can print 182 characters in 1 second on the computerized braille press, which has made braille so easy for us. I remember when I was a student in school or even in college, luckily I did my MA in English language, I used to get books from the Royal National Institute for the Blind in London, but the school textbooks and all, we didn't have any braille press. My sisters or my friends or my parents, they used to read out, I used to write on the braille slate, which would be demonstrated to you in due course in the next year. And it was very time consuming, and we faced a lot of problem. We could not read many books, we could not read novels, there was very little braille literature available. Nowadays we are really emphasizing a lot of importance on giving braille books. As you know, recently the All India Confederation of the Blind had already moved a case in the Supreme Court saying that the blind children cannot study until unless they have the braille books. And the Supreme Court gave a clear judgment that whether you beg, borrow or steal, each and every child must be given the school textbooks in braille. Luckily, the Delhi government is following that. But the problem that I, as a director of the National Institute, National Association for the Blind, is facing, that unlike other blind schools, all our children study in different normal public schools, central government schools, I mean Kendriya Vidyalayas, government schools, MCD schools. The course curriculum varies. Now the government says ki bhai humne to aapka government, Delhi government ki jo kitabe hain government school ki, we will try to provide you that books. We have said, no, the rule is that we have to provide books to each and every child. Imagine a normal child, he goes to the class, he goes to his classroom, uske baat mein koi kitab na ho, wo kya karega? Wo sun sun ke jitna ho sake yaad to karega. But what a tremendous problem it is. Nowadays, there are a lot of technological developments, you can tape your recording, the class, and all facilities are there definitely. But what really hurts me a bit is, no matter how much importance we are giving and how much facilities we are providing to our children, the achievement to that proportion is not as much as we really expect. They are extremely bright students. They are really doing very well. We have braille printing magazines. The NIVH used to produce this Nayan Rashmi, I don't know whether it's there or not. Virinder, you could tell me later. And we are trying to provide as many books in braille as possible. And I'm sure the blind children who were denied this opportunity years ago when I was a child are greatly being benefited. And I hope with the knowledge of that, you know, nowadays the blind children are appearing for their civil services examination. And we are also providing them the university textbooks in braille. The Delhi University has taken a big leap in this direction. We are providing them CD players and audio cassettes, and even we are providing them printed matter in braille in the university level. The Jamia Millia University and the other universities are also following that system, and I am very, very confident that when we talk of equalization of opportunities, of equal opportunities to all, we cannot deny a blind child the benefit
that is being enjoyed by his non-disabled counterpart. If he can go to the... When I go to a library, I remember when I was in NCERT or NEA, I was feeling so handicapped. There's a huge ocean of books in print, and it doesn't make any sense to me until unless I'm depending on a writer. We are trying to lessen that. Nowadays, you know, you can just scan a book, put it into the computer, and it's automatically made into Braille. The DAISY consortium, which we have in our association, we have the facility of embossing any matter into Braille. We also have the facility of having it into compact disc and audio cassettes. And nowadays, I have also introduced very recently that we have a number of children who have good residual vision. They cannot read the small print. And I have introduced this large print system so that they can read the large print system, because everything is really not available in Braille. And the basic problem that I have seen is, this is from my own experience of 40 years of teaching and being with the blind. The blind child who has got good vision, he would not read Braille with his fingertips. He would try to use his eyesight, which damages his eyesight. So I said, you better not do that, it's wrong. Unko humne large print mein kitab de diya, and they are really highly benefited. And I think the government of India should also think in this direction. There are, of course, very technical problems. You see, there are a few diseases of blindness which gradually recedes, which gradually diminishes. Retinitis pigmentosa or chorioretinitis, where you can be sure that the sight ultimately would be lost. Nowadays, the medical advancement has made this facility. They can retain the sight as much as possible, as far as practicable, and that the reduction of sight will not be there by the medical advances. Anyway, I think I have gone a long way instead of giving my own experience, and I am sure what benefits we are giving to our blind children will be greatly beneficial to them, and they should do better. Thank you. प्रोफेसर सी डी तांबोली जी ने बहुत विस्तृत शब्दों में बताया कि किस प्रकार से ब्रेल का हमारे देश में विकास हुआ है. आपके सामने मैं एक ब्रेल लिपि में छपा हुआ एक पन्ना दिखा रहा हूं. इसके ऊपर उभरे हुए बिंदु हैं, और कुछ समय पहले मैं देख रहा था कि प्रोफेसर तांबोली इन बिंदुओं के स्पर्श से धारा प्रवाह बोल रहे थे. यह ब्रेल पेपर के ऊपर ये बिंदु छपे हुए हैं या उभरे हुए हैं. ये विशेष प्रकार का ये कागज होता है, और जैसे जैसे ये ट्रेनिंग आगे बढ़ती जाएगी, प्रशिक्षण आगे बढ़ेगा, तो विशेषज्ञ और जानकारी उपकरणों के बारे में और किस प्रकार से ये बिंदु जो हैं ये छपते हैं, ये किस तरह का पेपर होता है, इन तमाम चीजों की जानकारी विशेषज्ञ लोग इस चैनल के माध्यम से आगे देते रहेंगे. मैं अभी वीरेंद्र सिंह जी से आग्रह करूंगा कि भारतवर्ष में ब्रेल का विकास किस प्रकार से हुआ, इसका क्या इतिहास है, थोड़ी उसकी जानकारी दें, और इसके बाद मैं उनसे कुछ और जानकारी चाहूंगा कि किस तरह से राष्ट्रीय दृष्टिबाधितार्थ संस्थान, जहां पे वह कार्यरत हैं ब्रेल डेवलपमेंट ऑफिसर के रूप में, क्या क्या कार्य कर रही है. लेकिन पहले मैं इनसे ब्रेल लिपि का किस प्रकार से विकास हुआ और क्या इतिहास है हमारे देश में, उसके ऊपर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे. वीरेंद्र सिंह जी. प्रिय दर्शकों, पुनः आपके समक्ष उपस्थित हूं. विकास की यात्रा को आगे बढ़ाते हुए कुछ देर पहले मैंने चर्चा की थी
व्यक्तित्व और कृतित्व के बारे में, लेकिन लुई ब्रेल ने जो कार्य किया था शायद उनके स्वप्न में भी नहीं था कि हमें ये ख्याति जो प्राप्त होने वाली है, जो यश गान उनका होने वाला है, वो फ्रांस से बाहर होगा या जन समाज के लिए बहुत बड़ा एक वरदान सिद्ध होने वाला है। लेकिन भाग्य को जो मजबूर हो, जो महान होते हैं, उनकी कृतियां, उनका जो कृतित्व है, उनका जो व्यक्तित्व है, खुद प्रकाशमान करता रहता है समाज को। और यूरोप में जैसा कि मैंने कहा कि ब्रेल 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक पहुंच चुकी थी, भारत के ब्रेल की कहानी कुछ बड़ी ही रोचक है और इस पे हम लोगों को जानकर हर्ष होगा कि अभी तक जो हमने चर्चा की कि जो उद्भृत ब्रेल थी, उद्भृत लिपि, उसका प्रयोग यूरोप और संयुक्त राष्ट्र अमेरिका के ही देशों में सीमित रहा। भारत एक ऐसा देश था जहां पर दृष्टिहीनों की शिक्षा न तो प्रारंभ हुई थी 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध तक, और न ही दृष्टिहीनों की शिक्षा दीक्षा के माध्यम के रूप में किसी और अन्य स्पर्शीय लिपि का प्रयोग किया गया था। ऐसा इतिहास में कोई साक्ष्य नहीं मिलता। तो इस मामले में हम इसको दुखद कहें या सुखद कहें, ये अब आप सोचें। लेकिन यह बात उल्लेखनीय है दुख की कि हमारे भारत में, जहां यूरोप में 100 साल पहले दृष्टिहीनों का शिक्षा का सूत्रपात हुआ था, प्रथम विद्यालय की स्थापना जिसकी चर्चा मैंने की थी 1784 में, ठीक उसके 103 साल बाद 1887 में भारत में दृष्टिहीनों के लिए विद्यालय स्थापित हुआ। और जैसा कि आप जानते हैं कि जब औपचारिक शिक्षा प्रारंभ होती है तो उसके लिए आवश्यक है कि लिपि हो, माध्यम हो जिसके द्वारा उनको लिखना पढ़ना सिखाया जाए, यह अनिवार्यता हो जाती है शिक्षा कार्यक्रम का। यहां भी हमें कहते हुए गर्व हो रहा है, या यूं कहूं कि जो भी अच्छे कार्य हुए हैं उसमें कहीं कहीं स्वयंसेवी संगठन ही अग्रगणी भूमिका निभाते रहे हैं। और उसी क्रम में जो जिस विद्यालय की मैंने चर्चा की 1887 में दृष्टिहीनों के लिए पहला विद्यालय स्थापित हुआ और अमृतसर में था, और उसमें जो ईसाई वर्ग के लोग थे उन्होंने इसकी स्थापना की, और स्थापना के साथ विद्यालय का भी, विद्यालय की मैं पढ़ाई शुरू करनी थी और इसके लिए आवश्यक था कि कोई लिपि हो। और इस लिपि को लाने का श्रेय इन्हीं ईसाई मिशनरीज को ही जाता है जिन्होंने विद्यालय की स्थापना की और ब्रेल का उन्होंने प्रारंभ किया इस देश में अमृतसर में। कालांतर में यह विद्यालय देहरादून में स्थापित है शार्प मेमोरियल स्कूल फॉर द ब्लाइंड के नाम से, और जो इसकी संस्थापिका थी वो थी एनी शार्प करके महिला, ब्रिटिश महिला थी, उनके द्वारा विद्यालय की स्थापना हुई। और उसके बाद एक एक करके विद्यालय खुलते गए, उसकी गति बहुत तेज तो नहीं थी लेकिन अन्य शहरों में भी खुलते गए। उसका कारण था कि ब्रेल लिपि का प्रादुर्भाव हमारे देश में हो चुका था। और इस क्रम में जो उल्लेखनीय है और जो रोचक है वो ये है कि ब्रेल से संबंधित, लुई ब्रेल के आविष्कार के बाद भी ब्रेल में कुछ संशोधन, परिवर्तन करने की चेष्टा यूरोप और अमेरिका में होती रही है, जिनका हम उल्लेख यहां करना उचित नहीं समझते। हम भारत तक ही सीमित रहे क्योंकि भारत की जो विकास यात्रा है ब्रेल की, वो बड़ी रोचक है और बड़ा ही उतार चढ़ाव भरी यात्रा है, उसके कारण पे हम अभी आएंगे। तो भारत में जो ब्रेल यात्रा थी वो यूं थी कि विद्यालय खुलते गए, ब्रेल प्रयोग में आती गई। यहां पर उल्लेखनीय है कि हमारा बहुभाषी देश है, मल्टीलिंगुअल कंट्री हमारा,
अभी तक हमारे पूर्ववर्ती वक्ता ने बताया था कि जब वो ब्रेल पढ़ रहे थे तो बहुत प्रयोग किए गए थे उसमें, और जो यहाँ पर आवश्यक है कि उसकी चर्चा 7 पंक्तियों की हमने की है। लुई ब्रेल को बिल्कुल यह एहसास नहीं था कि इसमें आगे चलकर की जो उनकी खुद की व्यक्तिगत सोच है, जो मूल सोच है, वह किसी रूप में बाधक बन जाएगी। इसका एहसास, इसका अनुभव उन्हें पूर्वाभास नहीं हुआ था। उन्होंने जो कार्य किया था वो फ्रांस के लिए किया था, फ्रेंच भाषा के लिए किया था। वहां पे एक मातृभाषा होती है, उसकी लिपि एक है जो इंग्लिश लिपि पर आधारित है और इंग्लिश लिपि ही होती है। तो लेकिन भारत जैसे देश में जब ब्रेल आई तो यहाँ अनेक भाषाएं हैं, उनको लिखने पढ़ने की लिपि अलग अलग है। कुछ एक परिवार लिपि की, एक लिपि परिवार की है, तो कोई साउथ इंडियन जो लैंग्वेजेज हैं वो द्रविड़ परिवार की हैं। उसको लेकर के हमारे देश में समस्या अलग तरह की उत्पन्न होने लगी। ब्रेल आई तो जरूर, लेकिन जैसे जैसे स्कूल क्षेत्र अलग अलग क्षेत्रों में, विभिन्न क्षेत्रों में विभिन्न व्यक्तियों के द्वारा स्थापित होते गए, उन लोगों ने अपनी स्वेच्छा से, अपनी सुविधा से उस क्षेत्र विशेष में प्रयुक्त होने वाली भाषा विशेष के लिए ब्रेल की संरचना कर डाली। उदाहरण के लिए बंगाली ब्रेल के लिए उन्होंने अपने तरीके से ब्रेल का निर्माण किया। इस तरह से हिंदी के लिए, इस तरह से और भाषाओं के लिए, गुजराती के लिए, मराठी के लिए। परिणामतः स्थिति बड़ी जटिल होती गई, उनमें एक रूपता नहीं रही। इसको चलते ब्रेल में ब्रेल पुस्तकों का मुद्रण संभव नहीं था। आपस में आदान पत्राचार करना, उनमें विचारों का आदान प्रदान कठिन था। कि जब सर्वमान्य एक रूप भाषा, सॉरी ब्रेल लिपि नहीं होगी तो कठिनाई का अनुभव किया जा रहा था। और उसका मूल कारण यह था कि उस समय तक, जैसा कि आपको ज्ञात है कि हमारा देश स्वतंत्र नहीं था, हमारे देश में विदेशी हुकूमत थी, और इसके चलते भी इस समस्या पर बहुत ध्यान नहीं दिया जा सका। लेकिन जो स्वयंसेवी संगठन थे, जो दृष्टिहीनों से के शिक्षा से जुड़े हुए थे, उनकी चिंता निरंतर बनी रही और वो अपने अपने स्तर पर अपने अपने ढंग से इस समस्या के निराकरण के लिए प्रयासरत थे। और यहां बताना चाहूंगा मैं कि अभिलेखों से ज्ञात हुआ है कि उस समय 10 ऐसी लिपियां भारत में, पूरे भारत में प्रचलित थीं, जो अपने अपने ढंग से उनका निर्माण किया गया था, उनकी रचना हुई थी और उनके सिद्धांत अलग अलग थे और विभिन्न भागों में उनका प्रयोग हो रहा था। ये 3 तरह के सिद्धांत पर आधारित थी। ये सारी जो लिपियां थी उस समय 3 तरह के सिद्धांत व्यवहार में लाए जा रहे थे। एक तो ये, जैसा कि हमारे साथी तमुली जी ने बताया कि जो उनका क्रमिक जो 63 चिन्ह है, लुई ब्रेल ने उसको एक क्रमिक स्वरूप दिया। जो चिन्ह 63 नंबर पे आता है उसको नंबर 1 पे हम नहीं कर सकते, या जो बिंदु 20 नंबर पे आता है उसको हम नंबर 1 पे नहीं कर सकते, 2 पे नहीं कर सकते। उसका एक सुनिश्चित स्थान है क्रमिक, जिसके कारण उसका महत्व है। तो लुई ब्रेल के इस सिस्टम को मूल ब्रेल कहा जाता है, और उस श्रृंखला को तोड़ने का जो प्रयास कोई कर नहीं रहा था। वो कहते थे कि ये मूल ब्रेल है, इसी के आधार पे अन्य भाषाओं के लिए ब्रेल की रचना की जाए। यहां पर यह भी बड़ा उल्लेखनीय है कि लुई ब्रेल ने जो कार्य किया तो इंग्लिश के आधार पर था। लोगों ने अपनी अपनी भाषाओं के लिए अ आ ई ई जो भी संबंधित वर्णमाला है उसको क्रमिक ढंग से बनाते गए। एक सिद्धांत तो ये था। उससे ये हुआ कि हिंदी, अंग्रेजी, हिंदी या गुजराती, मराठी या बंगला, तमिल, जो भी भाषाएं थी उनमें कोई अंतर रहा ही नहीं, और उनको अंग्रेजी से और अन्य भाषाओं में अंतर स्थापित करना बड़ा कठिन हो गया था। इस जिसके चलते एक बड़ी भारी विसंगति और कठिनाई का अनुभव किया जा रहा था। दूसरा सिद्धांत यह था कि ध्वन्यात्मक, अगर आप देखें तो जो इंग्लिश की भाषा है उसमें हर अक्षर को लुई ब्रेल का एक ध्वन्यात्मक वैल्यू दी गई, उसको ध्वन्यात्मक इकाई, फोनेटिक जिसको इंग्लिश में कहते हैं, फोनेटिक वैल्यू। अगर एक के है तो उसको लोगों ने कहा कि भाई इसको क के लिए ले लिया जाए,
ऐसी साउंड जो क का उच्चारण करती हो उसके लिए, चाहे वो हिंदी हो चाहे गुजराती हो या किसी में ले लिया जाए। एक सिद्धांत ये था फोनेटिक आधार पर, दूसरा जो कमी का आधार था वो ले लिया जाए, तीसरा आधार उन्होंने ये रखा कि मिरर साइन, मिरर तरह तरह के, जैसे कि अब ये थोड़ा ब्रेल जानने वाले की बात है कि अगर हम एक चिन्ह होता थ 1 2 3 4 और 1 1 4 5 6 तो इनका आपस में अगर देखें तो रिवर्स है दोनों का चिन्ह, तो कुछ इस तरह की चीजों को लेकर के भी एक प्रयास हुआ था, एक सिद्धांत विकसित किया गया था। ये सारी जो लिपियां प्रचलित थी उस जमाने में कमोबेश इन्हीं तीन सिद्धांतों पर आधारित थी और इसको लेकर के जो समस्या आ रही थी वो छिपी नहीं है, सब जानते हैं। और इस विकास यात्रा में ऐसा नहीं था कि प्रयास नहीं हुए, और सर्वप्रथम जो प्रयास का इतिहास मिलता है वो 1922 में मिलता है कि जब एक संगठन है बॉम्बे में, एसोसिएशन फॉर द वेलफेयर ऑफ द ब्लाइंड, उनकी कॉन्फ्रेंस हुई 1922 में और उसमें इस समस्या के ऊपर प्रकाश डाला गया, इस समस्या को समझा गया कि इसके चलते जो दृष्टिहीनों का नुकसान हो रहा है, समाज का नुकसान हो रहा है, उसको कैसे दूर करें। इस क्रम में आवश्यकता ये थी कि किसी राष्ट्रीय स्तर पर कोई संगठन आगे बढ़ करके इनका समन्वय करता, कोऑर्डिनेट करता, मिलजुल करके इस समस्या का समाधान ढूंढता, लेकिन ये बात बन नहीं रही थी। फिर ये हुआ कि 1923 में जब हम अगले साल मिलेंगे, नेक्स्ट अगले एक वर्ष में, तब तक एक रिपोर्ट दी जाएगी कि यह वास्तव में समस्या यथार्थ है, अगर है तो क्या किया जा सकता है और उसमें क्या कठिनाइयां हैं अगर उसको यूनिफॉर्म ब्रेल बनानी है तो। लेकिन एक साल के बाद बात बनी नहीं, वो बैठक पुनः हुई नहीं, और उसके बाद जो शिक्षा परिषद, शिक्षा बोर्ड, एजुकेशन बोर्ड ऑफ सेकेंडरी स्कूल के मीटिंग में भी ये उठाया गया। बाद में पीएम आडवाणी थे एक ब्रेल बनाने वाले, जो सिंधी ब्रेल की रचना की थी, तब तो भारत और पाकिस्तान दोनों एकीकृत भारत था, तो पीएम आडवाणी जो कराची स्कूल फॉर द ब्लाइंड के प्रिंसिपल थे, उन्होंने इसको अनेक मंचों पर उठाया। लेकिन हम इसको वर्ष के तौर पे जाने से कोई बहुत लाभ नहीं है। फिर जाके 1936 में, फिर 1938 में ये मुद्दे उठते रहे, लेकिन ये कि बहुत सफलता नहीं मिली। अंततः जो कार्य हुआ इस दिशा में, महत्वपूर्ण कार्य, वो हुआ था 1841 में, सॉरी 1941 में, सॉरी बार बार 1941 में ठोस कार्य रूप सामने आया था, जब शिक्षा परिषद ने एक कमेटी गठित की तकनीकी विशेषज्ञों की, जो ब्रेल जानने वाले थे, उनको ये दायित्व दिया गया कि ये अध्ययन करें जितनी भी लिपियां प्रचलित हैं अब तक, जिन 10 लिपियों की हमने बात की थी, साह ब्रेल और सिंधी ब्रेल, तमिल ब्रेल, मैसूर ब्रेल और आस्कविद ब्रेल, तमाम तरह के जो 10 ब्रेलें थीं, उनका अध्ययन करें और उनको समझने की कोशिश करें कि जो उनमें अंतर्निहित सिद्धांत हैं या जिन सिद्धांतों पर उनका प्रतिपादन हुआ है, उनमें कौन से सिद्धांत हमारे भारतीय भाषाओं के लिए समीचीन होगा, ये कार्य उनको दिया गया। और इस दिशा में 14 लोगों की समिति थी, उस 14 लोगों की समिति में जो लोग थे उन्होंने एक तकनीकी समिति गठित की 3-4 लोगों की, और इस पर कार्य शुरू हुआ। लेकिन यहां पर घटना तेजी से बढ़ रही थी और 1943 में इस कमेटी ने अपना कार्य पूरा कर लिया था, ड्राफ्ट कोड बना लिया था और उन्होंने सबमिट किया, और ये पाया गया कि जो कठिनाई हो रही थी भारत में उसको, उसपे ध्यान दिया गया था कि ध्वन्यात्मक आधार रखा जाए। और यही चल करके आगे, नहीं पहले तो उन्होंने उसी क्रम को रखा जो ट्रेडिशनल सिस्टम है लुई ब्रेल का, कि एक क्रमशः रखा जाए उसको। बाद में लोगों ने विरोध किया कि इससे प्रॉब्लम आएगी, उसको सर्कुलेट भी किया गया था, जो दृष्टिहीन बाधितों के लिए विद्यालय थे उनके कमेंट्स के लिए, उनके प्रयोग के लिए। लेकिन बाद में जाकर के जो व्यवहारिक समाधान निकला वो 1945 में
निकला और उसमें भी दो पक्ष हो गए। एक ऐसा सरकारी पक्ष जो था वो इस बात पर अड़ा था कि